हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा नई टेक्नोलॉजी के साथ तैयार करदा हाइड्रोलिक रेक मशीन के बारे में, जिससे आप एक दिन में 30,000 कमा सकते हैं। तो फ्रेंड, वीडियो स्टार्ट करने से पहले जिन दोस्तों ने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और साथ ही दिए गए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी न्यू अपडेट आप तक पहुंच जाए। तो फ्रेंड, बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो की तरफ चलते हैं। तो फ्रेंड, इस मशीन की सबसे अहम बात यह है 500 फीट बोर 8 घंटों में करती है, जिससे हमारा टाइम भी वेस्ट नहीं होगा और काम भी जल्दी ख़त्म हो जाएगा।
आई होप कि आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो जिन दोस्तों ने इस मशीन के मुतल्लक कोई भी मालूमात जाननी हो वो हमें कॉल कर सकते हैं, या जिन दोस्तों ने ऑर्डर बुक करवाना हो वो इस स्क्रीन से हमारा नंबर ले सकते हैं।